अगर हंसी नहीं आई तो मैं सड़क पर गंजा होके नाचूंगा। बंटी स्कूल देर से पहुंचा। तभी क्लास में सर जी ने कहा, बंटी तुम रोज रोज लेट क्यों हो जाते हो? बंटी ने कुछ नहीं बोला। तभी सर जो बोलते हैं, अगर कल से लेट हुआ तो मैं तेरे पापा को बुलाकर बात करूंगा। तभी बंटी ने जो बोला, आप पेट पकड़ के हंसोगे। लेकिन उससे पहले अगर आप अपने मम्मी पापा से प्यार करते हो तो 3 सेकंड के अंदर वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हाँ, तो बंटी बोलता है, ठीक है सर, कल से जल्दी आऊंगा, बस आप अपनी बेटी को कॉलेज छोड़ देना।